सर, हाल ही में म्यांमार और थाईलैंड में तीव्र भूकंप की खबरें आई हैं, तो क्या ये अंत के चिन्ह हो सकते हैं? देखिए, मध्य रचित सुसमाचार उसका 24 अध्याय और 7 पद यदि आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा है, क्योंकि जाति पर जाति और राज्य पर राज्य चढ़ाई करेगा। जो आज आप सुन रहे हैं कि एक जाति दूसरी जाति पर लड़ाई कर रही है और एक राज्य दूसरे राज्य पर लड़ाई कर रहा है, एक देश दूसरे देश पर लड़ाई कर रहा है और जगह जगह अकाल पड़ेंगे, ये भी हमें सुनाई दे रहा है और भूकंप होंगे। तो यानी कि जो भी आज भूकंप हो रहे हैं या फिर आग लग रही हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये सारे के सारे अंत के चिन्ह हैं। अंत अभी नहीं है, लेकिन आने वाला है।